पिछले 2-3 दिनों से हो रही मूसलाधार बारिश के चलते विदर्भ और मडारवाड़ा की सीमा पर स्थित तथा 4 राज्यों में प्रसिद्ध सहस्त्रकुंड जलप्रपात में पानी का प्रवाह तेजी से बढ़ गया है। गर्मियों में पूरी तरह सूख चुका है जलप्रपात अब एक बार फिर प्रचंड जल प्रवाह के साथ जीवंत हो गया है। तेज जल प्रवाह और मनमोहक दृश्य पर्यटकों को आकर्षित कर रहे हैं। सहस्त्रकुंड जलप्रपात महाराष्ट्र, तेलंगाना, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ जैसे 4 राज्यों में प्रसिद्ध होने के कारण यहां बड़ी संख्या में पर्यटक पहुंच रहे हैं। बढ़ती भीड़ को देखते हुए स्थानीय प्रशासन ने पर्यटकों से अपील की है कि वे दबदबे के पास सुरक्षित दूरी बनाए रखें और सावधानी पूर्वक दर्शन करें।